ये 20-30 आई सी है या 20-50 आई सी है, तो हमें पता है भाई इसकी पिन नंबर 4 जो होती है वो आउटपुट के लिए होती है। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, जैसे हम यहाँ पे आई सी गिनते हैं, जैसे आई सी की पिन है, यहाँ पे 5 पिन है, देखिए 1 2 3 4 5, तो चौथी पिन जो है हमारी आउटपुट होती है। तो आउटपुट के लिए देखिए ये लाइन कहाँ पे गई हुई है, ये यहाँ पे आके रुक गई। रुकने के बाद क्या हुआ, यहाँ से देखिए सीधा जंपर लगा, कोई टेंशन नहीं है। जंपर लगने के बाद यहाँ पे आई और यहाँ से सीधा हमारा क्या गया, यहाँ पे कैपेसिटर लगा हुआ है सीरीज में, देख सकते हो यहाँ सीरीज में कैपेसिटर लगा हुआ है, तो सीधा फिर कनेक्टर पे आओ। तो दोस्तों एक चैनल हमारा यहाँ पे आ गया। अब देखते हैं दूसरी आई थी 1 2 3 4 5, ठीक है। यहाँ पे चौथी है, देखिए चौथा भी इसके बराबर में आके यहाँ पे भी सेम ऐसी जंपर लग के, यहाँ पे भी सेम कैपेसिटर लग के यहाँ पे आ गया। तो इससे हमें अब ये पता लगता है कि भाई ये तो 2 आई सी है हमारी, मतलब यहाँ से जो 2 आई सी लगी हुई है ये हमारी इस कनेक्टर पे आउटपुट आ रही है, यानी कि आउटपुट स्पीकर के लिए जो है। हमें याद रखना स्क्रीन में जिसके कैपेसिटर लगा मिलेगा या रेजिस्टेंस लगी मिलेगी वो सैटेलाइट स्पीकर के लिए होता है, ठीक है ना, याद रखना। तो हमारा बीच वाला इसमें कौन सा है, देख सकते हो बीच वाला हमारा ग्राउंड है, यहाँ से जंपर लग के वो टोटल ग्राउंड का आ रहा है, ठीक है ना, यहाँ से। तो हमारा बीच वाला ग्राउंड हो गया, लेफ्ट स्पीकर ये राइट स्पीकर। तो हमारे सबसे पहले स्पीकर कनेक्शन पता लग गया, ठीक है। उसके बाद में हमें कौन से कनेक्शन देख लिया, कितना ट्रांसफार्मर। तो ट्रांसफार्मर कनेक्शन देखने के लिए बहुत सिंपल है दोस्तों, आपको ढूंढना है अपने डायोड कहाँ पर। तो देख सकते हैं यहाँ पे डायोड दे रखे हैं, आप समझोगे डायोड के बाद जो कनेक्टर है वही दोस्तों होता है, तो ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। आपको ये देखना है डायोड की लाइन जा कहाँ पे, तो डायोड में ब्रिज रेक्टिफायर जो होता है जहाँ पे एसी लाइन होती है, तो यहाँ पे देखिए कनेक्टर में CN1 लिखा हुआ है, यानी कनेक्टर नंबर 1। तो यहाँ पे दोस्तों आपके ट्रांसफार्मर के तार लगाने, अब कंफर्म कैसे करेंगे, यहाँ पे ट्रांसफार्मर के लगेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे ग्राउंड दिया हुआ है, ग्राउंड सब जगह गया हुआ है वाला ग्राउंड। तो ये दो देख सकते हो डायोड की एक यहाँ पे, तो यहाँ से देख सकते हो ये 2 डायोड की एक, तो 12-0-12 की लाइन यहाँ पे। तो सबसे पहले हमें यही काम करना होगा, लाइन लेनी होगी और आउटपुट में स्पीकर कनेक्ट करना होगा, और जब हमने देखना होगा। तो अब हमने ये तो देख लिया इन दोनों आईसी की, तो है इन दोनों आईसी का कहाँ है, तो यहाँ से देख सकते हो पिन नंबर 4 आप कहाँ पे मिल रही है, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ देखिए 1 2 3 4 चौथे की इसकी यहाँ पे आ रही है, और यहाँ से आने के बाद यहाँ पर है, यहाँ से क्या लगा हुआ है देखिए, यहाँ से लगा हुआ है रजिस्टर। तो रजिस्टर को छोड़ देंगे, रजिस्टर बाद की बीच से जा रही है, 5 से छोड़ देंगे, ये फिलहाल हमारी यहाँ पे एंड है। तो देख सकते हैं यहाँ पे एंड होगा, यहाँ पे एंड होने के बाद क्या है, यहाँ पे कनेक्टर लगा हुआ है, देखिए ये कनेक्टर लगा हुआ है, CN5 कनेक्टर नंबर 5, ठीक है। तो यहाँ से इस आईसी का जो पिन नंबर 4 है इस कनेक्टर में पिन पे आ गया। अब यहाँ से एक आईसी और लगी हुई है, देख सकते हो 1 2 3 4 5, चौथी नंबर ये है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ से देख सकते हैं आप, ये देखिए यहाँ पे जंपर लगा हुआ है, यहाँ पे एक छोटा सा जंपर लगा हुआ है, देख सकते हो, ये देखो तो आईसी के बराबर में देखिए ये जंपर लगा हुआ है। तो ये कहाँ पे गया हुआ है, सीधा इससे जंपर है, इससे कनेक्ट है। तो पिन नंबर 4 से ये है, तो यानी कि एक स्पीकर जो है सब ऊपर जो है यहाँ पे लग जाएगा। 2 आईसी का ब्रिज जो बना हुआ है सब ऊपर के लिए, और 2 आईसी का आउटपुट है यहाँ। तो हमें पता लग गया कि ये वाली जो पिन है हमारी ये हमारी सब ऊपर की है, और यहाँ पे जो है ये हमारी आउटपुट की बात हमें इससे मतलब है। बाकी से हम पता लगा ही लेंगे भाई 7805 से जो आउटपुट आ रही है वो 5 वोल्ट है, और जो कोने पे होता है याद रखना दोस्तों, कोने पे जो मिलेगा वॉल्यूम के लिए मिलेगा, और ये बेस के बराबर में जो बगल में मिलेगा, हमेशा याद रखना जहाँ पे बेस का कनेक्शन होगा उसके बराबर में जो होगा वो हमारा बेस के वॉल्यूम के लिए होता है। इसमें ग्राउंड नहीं होता, यहाँ पे सिर्फ इनपुट और आउटपुट होता है, ठीक है। बाकी सारा ग्राउंड वगैरह इनसे ले लिया जाता है। तो कनेक्शन तो कंप्लीट हो गए। तो सबसे पहले अगर किसी बोर्ड को आप चेक करें तो उसके सबवूफर टेस्ट होने चाहिए और आउटपुट के स्पीकर टेस्ट होने चाहिए। चलिए दोस्तों अब यही रिपेयर हम करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे सबवूफर का जो कनेक्टर है इसमें हम दोस्तों स्पीकर को वायर को कनेक्ट करेंगे। तो हमने यहाँ पे स्पीकर के 2 वायर लिए, 8 ohms का स्पीकर लिया हमने। अब हमें जो है यहाँ पे दोनों वायर को कनेक्ट कर देना है इस बोर्ड से, ठीक है जी। अब यहाँ पे ध्यान से देखना दोस्तों, कुछ सीखना है ना तो समय दो, ऐसे नहीं होगा 1-2 मिनट में आप सीख के चले जाओगे। शॉर्टकट में तो मैं भी सिखा सकता हूँ, लेकिन दोस्तों शॉर्टकट में सीखोगे नहीं आप सही तरीके से। तो हमने यहाँ पे भाई ये पिन नंबर 4 जा रही है इस आईसी की, तो यहाँ पिन नंबर 4 पे यहाँ हम सीधा यही लगा देते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे लगा कोई इससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे अगर मैं लगाऊंगा तो सोचोगे भाई आपने गलत तो नहीं लगा दिया, तो इसमें नहीं आ रहा, तो सीधा यहीं पे लगाया हमने। यहाँ पे जो कनेक्टर दिया हुआ है देख सकते हो, तो भाई ये देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्टर पे हमने लगा दिया। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे दे दी हमें 12-0-12 की सप्लाई। टेस्टिंग के लिए मैंने 2 एम्पियर का ट्रांसफार्मर लिया है, गैलेक्सी ट्रांसफार्मर है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे ग्राउंड पिच वाला है पिन है, ये हमने यहाँ पे पिच वाले पे लगा दिए, ठीक है जी। उसके बाद में दोस्तों 12 की लाइन है, ये भी हम यहाँ पे लगा देते हैं। तो देख सकते हैं हमारी 12 की लाइन भी लग गई, दोनों 12-12 की लाइन कनेक्ट कर देते हैं।
अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पे मेन लाइन से सब कनेक्ट कर देना है। अब आपको सिंपली क्या करना है, आपको स्पीकर की डायरेक्शन देखनी है। देखिए ध्यान देना, स्पीकर जैसे इस कंडीशन में है ना, इसी में रहना चाहिए। अगर किसी वजह से जाता भी है तो तुरंत वापसी आना चाहिए, जैसे यहाँ पे है। तो स्पीकर की जो डायरेक्शन नहीं बदलनी चाहिए। डायरेक्शन का मतलब ना तो अप आना चाहिए ना डाउन आना चाहिए। जहाँ है वहाँ तो वहीं रुका रहना चाहिए। थोड़ी बहुत नॉइज तो चल जाती है क्योंकि बोर्ड खाली है। तो चलिए इसे ऑन करते हैं। यहाँ पे स्विच पे लेके बंद किया, ये देखिए ऑन किया। तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, बेस की जो आईसी हमारी शॉर्ट भी हो सकती है, डायोड भी हमारा शॉर्ट हो सकता है। तो सबसे पहले क्या होगा, हमें डायोड को ही टेस्ट करना होगा। देखिए स्पीकर ऊपर आ रहा है, यहाँ पे बंद करता हूँ। देखिए नीचे जा रहा है, ये ऑन कर रहा है। ऑन करने पे यानी डायरेक्ट इसके अंदर डीसी आ रही है। डायरेक्ट डीसी आने का मतलब क्या होता है, या तो हमारा दोस्तों आईसी शॉर्ट हो या हमारे जो डायोड हैं वो कोई ना कोई शॉर्ट हो। चलिए दोस्तों इसे यहाँ से बंद कर लेते हैं और उसके बाद में मल्टीमीटर लेते हैं। मल्टीमीटर लेने के बाद इसको हमें सबसे पहले टेस्ट करना होगा कि इसके